Good morning, student. Myself Chirag Sukhani, and I'm going to teach you financial management subject. Now we will continue our sum. Example number 12. The capital structure of the Tulsian Limited is as follow. Equity share capital rupees 100 each or amount 200 lakhs. Pura capital structure is given. Then 10% preference shares capital of rupees 100 each or uska amount kitna hai? 100 lakhs, 12% debenture 50 lakhs, earning before interest and tax. यहाँ पे याद रखना है आपको earning before यानि पहले का earning दिया before interest and tax. और हम लोग को always क्या चाहिए earning after interest and tax, that is net earning चाहिए. So before interest and tax 56 lakh, tax rate 40% and PE ratio 10%. Calculate theoretical market price of the equity share under MA model if the company is considering the payout of 0% and 80%. Now what do you mean by 0%? 0% means what? Kuch payout nahi kiya, yani dividend is not declared. Yahan pe indirectly question hai. 0% yani when the dividend is not declared, and 80% yani dividend declared and the payout ratio is what? 80%. Then calculate value of the firm using MA model if dividend payout ratio is 0% and 80% and the company proposed to make the new investment of 24,40,000. Now ye sum thoda hard hai samajhna acche se. Step by step aapko calculate karna hai. Chalo first kya diya, equity share capital of rupees 100 each and amount is what? 200 lakhs. Yani in sum क्या दिया, सब आपको अच्छे से लिखना है. इक्विटी कैपिटल, इक्विटी शेयर कैपिटल कितना दिया 200 लैक्स, जीरो को संभालना नाउ. और उसका प्राइस कितना है एट द रेट ऑफ रुपीज 100 ईच. नाउ इक्विटी शेयर कैपिटल इज गिवन एंड प्राइस इज गिवन, सो वी कैन इजीली कैलकुलेट द नंबर ऑफ इक्विटी शेयर. सो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर का फॉर्मूला क्या रहेगा आपको पता है, दैट इज बुक वैल्यू डिवाइडेड बाय फेस वैल्यू ना. सो 200 लैक्स डिवाइडेड बाय 100, 200 लैक डिवाइडेड बाय 100, तो नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितना आएगा, 2 लैक शेयर्स आएगा. आया समझ में, दो 20 कैंसिल, सो 2 लैक शेयर्स. सो फर्स्ट ओवर, सेकंड 10% प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल ऑफ रुपीज 100 इच और उसका अमाउंट कितना दिया है 100 लैक्स. ना आपको पता है हम लोग को नेट अर्निंग चाहिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को डिविडेंड पे कर देना होगा, फिर बाद में जो रिमेनिंग आएगा वो इक्विटी शेयर होल्डर्स को जाएगा. तो यहाँ पे सम्स में ध्यान देना है, 10% प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल का इंटरेस्ट दिया है, 10% प्रेफरेंस शेयर्स कैपिटल कितना अमाउंट 100 लैक्स. सो 100 के ऊपर 50 at the rate of 100 each, clear. Therefore preference dividend kya aayega aapko pata hai, preference dividend, okay. So 100 lakhs into 10% karna padega. So preference dividend kaise calculate hoga, ye dividend rate hai na 10%, so 100 lakhs into 10%, yani company preference dividend kitna de rahi hai, 10 lakh rupees, clear. Then 12% debenture of 50 lakh. Next information kya diya, 12% debenture of 50 lakhs. Now debenture ko upar kya aata hai, interest. Therefore interest on debenture 50 lakh into 12% karna padega. So interest on debenture kya aayega, 6 lakh rupees. ऐसे समझ में, then after earning before interest and tax is given, याने आपको EBIT, earning before interest and tax is given, EBIT कितना दिया 56 lakh. Then after T is given tax rate 40%, then after PE ratio is given, PE ratio कितना दिया है 10%. ना PE ratio देते हैं तो हम लोग KE find out करते हैं. So KE is what, 1 upon PE ratio. So 1 upon
0.10, क्लियर? तो आपका के ई कितना आएगा, 10%, क्लियर? एंड इक्विटी शेयर का प्राइस कितना है, ₹100 ईच, सो पी जीरो कितना है, 100, क्लियर? नाउ यहां पे अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स इज गिवन, ईबीआईटी इज गिवन, बट वी रिक्वायर द अर्निंग बिफोर, अर्निंग आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्स, यानी नेट अर्निंग हम लोग को कैलकुलेट करना है। तो यहां पे आपको एक टेबल याद रखना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या आता है, एबिट, ईबीआईटी, एबिट ऑफ द फर्म कितना दिया था, 56 लाख दिया था, ओके? नाउ एबिट में से फर्स्ट ऑफ ऑल माइनस होगा, लेस, लेस क्या होता है, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर, फर्स्ट क्या माइनस होता है, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर। ना इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर हम लोग ने कैलकुलेट किया, इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कितना आया, 50 लाख का 12% यानी 6 लाख, सो इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर कितना आया, 6 लाख, क्लियर? तो इंटरेस्ट ई बी आई टी में से इंटरेस्ट गया, तो ई बी टी बचा, दैट इज अर्निंग बिफोर टैक्स, ई बी टी बचा, ई बी आई टी, आई टी में से आई गया, तो ई बी टी खाली बचा, दैट इज अर्निंग बिफोर टैक्स, दैट इज 50 लाख रुपीज आएगा, क्लियर? देन आफ्टर टैक्स भी माइनस करना है, टैक्स एट द रेट ऑफ 40% इज गिवन, दिया है ना सम्स में टैक्स रेट 40%, तो 50 लाख का 40% निकालना है, सो टैक्स रेट कितना आएगा, 20 लाख, क्लियर? तो आपका आंसर क्या आएगा, अर्निंग आफ्टर टैक्स, ई ए टी, दैट इज अर्निंग आफ्टर टैक्स, तो कितना आएगा वो, 30 लाख, क्लियर? नाउ ये आपके पास कंपनी का टोटल अर्निंग्स आ गया, ओके? और हम लोग को इक्विटी शेयर होल्डर्स का अर्निंग चाहिए, सो हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल जो भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कंपलसरी देना है डिविडेंड, तो वो माइनस करना पड़ेगा। सो फर्स्ट क्या माइनस करेंगे, प्रेफरेंस डिविडेंड। मैंने आपको इनिशियली जब वीडियो समझाया था ना, तब वहां पे सब अर्निंग कैसे कैलकुलेट होता है मैंने समझाया था। सो फर्स्ट प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस कर देना पड़ेगा, एंड प्रेफरेंस डिविडेंड कितना आया, तो हम लोग ने कैलकुलेट किया 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल ऑफ 100 लाख, सो 100 लाख का 10% 10 लाख का आएगा, सो प्रेफरेंस डिविडेंड कितना आएगा, 10 लाख। तो अभी आया अर्निंग, अर्निंग विच इज अवेलेबल टू इक्विटी शेयर होल्डर्स, दैट इज वॉट टोटल अर्निंग, ये टोटल अर्निंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को जाएगा, ओके? तो ये टोटल अर्निंग कितना आया, 20 लाख, आया समझ में? तो हम लोग ईपीएस फाइंड आउट कर पाते हैं उसके बेसिस पे, ईपीएस इज वॉट, अर्निंग पर शेयर, एंड अर्निंग पर शेयर अवेलेबल टू इक्विटी शेयर होल्डर, दैट इज टोटल अर्निंग डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ इक्विटी शेयर, है ना? नाउ टोटल अर्निंग कितना आया, हम लोग ने फाइंड आउट किया 20 लाख, एंड नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स कितना है, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स हम लोग ने फाइंड आउट किया 2 लाख शेयर, तो आपका आंसर ईपीएस का आया ₹10 अर्निंग पर शेयर आ गया। यानी हम लोग का जो कैलकुलेशन, जो सम्स करने के लिए जो बेसिक चाहिए, वो अभी हम लोग ने फाइंड आउट किया। नाउ ए में क्या कैलकुलेट करना है, मार्केट प्राइस ऑफ द इक्विटी शेयर अंडर एमए मॉडल इफ कंपनी इज कंसिडरिंग द पे आउट ऑफ 0% एंड 80%, ओके? तो फर्स्ट कैलकुलेट करेंगे प्राइस ऑफ शेयर, प्राइस ऑफ शेयर, प्राइस ऑफ शेयर उसमें फर्स्ट पे आउट एट द रेट ऑफ 0% करना है ना, एंड सेकंड में क्या पूछा, जब पे आउट 80% होगा, वो क्वेश्चन में पूछा। नाउ यहां पे पे आउट 0%, दैट मींस व्हाट, दैट इज डिविडेंड नॉट डिक्लेयर्ड वाला आपको लेना है 0%, एंड 80% दैट इज उसको क्या बोला जाता है, डिविडेंड डिक्लेयर्ड बोला जाता है। तो फॉर्मूला याद करना है ना आपको, डिक्लेयर नॉट डिक्लेयर का अलग अलग फॉर्मूला है, इसलिए आपको याद रखना है 0% यानी डिविडेंड नॉट डिक्लेयर, 80% यानी डिविडेंड डिक्लेयर। सो प्राइस कैलकुलेट करना है, सो आपको फॉर्मूला पता है, डिविडेंड नॉट डिक्लेयर, ओके? सो नॉट डिक्लेयर वाला फॉर्मूला क्या है,
P0 इज वॉट, P1 अपॉन 1 प्लस के ही है, P0 100 है ना, P1 फाइंड आउट करेंगे, 1 प्लस के ही 0.10 है, क्लियर। सो 100 का 100, P1 फाइंड आउट करना है 1.1, 100 का 100, ये 1.1 ऊपर जाएगा, मल्टीप्लाई होगा P1, देयरफॉर प्राइस ऑफ द शेयर इज व्हाट, रुपीज 110, ओके, एंड 80% पे आउट किया है। सो P0 इज व्हाट, D1 प्लस P1 अपॉन 1 प्लस K, क्लियर। नाउ D1 इज ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन EPS ना, ओके, सो D1 क्या होगा, EPS कितना है 10, 10 का 80%, सो D1 कितना आएगा, 8 रुपीस आएगा, सो D1 P0 100, D1 8 प्लस P1 फाइंड आउट करना है 1 प्लस K 0.10, 100 का 100, 8 प्लस P1 अपॉन 1.1, 100 1.1 ऊपर जाएगा, सो 8 प्लस P1, सो 110 इज इक्वल टू 8 प्लस P1, 110 माइनस 8 प्लस 8 यहां पे जाएगा तो माइनस 8 इज इक्वल टू P1, देयरफॉर प्राइस ऑफ द शेयर इज व्हाट, रुपीज 102। ऐसे में से हम लोग का फर्स्ट ओवर हुआ प्राइस ऑफ द शेयर। नाउ बी में हम लोग को वैल्यू पूछा है ना, कैलकुलेट वैल्यू ऑफ द फर्म यूजिंग MM मॉडल इफ डिविडेंड पे आउट रेशियो इज जीरो, यानी डिविडेंड नॉट डिक्लेयर्ड, ईटी यानी डिविडेंड डिक्लेयर्ड, द कंपनी प्रपोज टू मेक द न्यू इन्वेस्टमेंट ऑफ 24,40,000, ओके, वैल्यू कैलकुलेट करना है और इन्वेस्टमेंट दिया है 24,40,000, ना वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो अगेन हम लोग को क्या करना है, फर्स्ट पे आउट 0% पे, नॉट डिक्लेयर्ड वाला, ना वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम लोग को अमाउंट रिक्वायर्ड करना पड़ेगा डेल्टा एन पी वन, दैट इज आई माइनस ई, सो आई कितना है इन्वेस्टमेंट 24,40,000, एंड अर्निंग हम लोग ने फाइंड आउट किया, अर्निंग नेट अर्निंग दिस 20 लाख, सो टोटल अर्निंग 20 लैक्स, तो अमाउंट रिक्वायर्ड कितना आएगा 4,40,000 रुपीज, क्लियर, बिकॉज वैल्यू कैलकुलेट करना है, तो उसके लिए फर्स्ट क्या कैलकुलेट करना पड़ता है डेल्टा एन पी वन, देन आफ्टर हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं डेल्टा एन का फॉर्मूला डेल्टा एन पी वन अपॉन पी वन है ना, सो डेल्टा एन पी वन हम लोग ने फाइंड आउट किया 4,40,000 डिवाइडेड बाई P1 110, ओके, तो आपका आंसर आया 4,000 शेयर्स। फर्स्ट वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए फर्स्ट अमाउंट रिक्वायर्ड कैलकुलेट करना पड़ेगा, देन नंबर ऑफ शेयर्स एंड देन आफ्टर वैल्यू, ओके, अभी तो हम लोग का डिविडेंड नॉट डिक्लेयर्ड वाला ही चल रहा है, ओके, तो वैल्यू का फॉर्मूला क्या है डेल्टा एन पी ओ इज वॉट एन प्लस डेल्टा एन पी वन माइनस आई प्लस ई अपॉन 1 प्लस के, है ना, नंबर ऑफ शेयर्स 2 लाख, डेल्टा एन फाइंड आउट किया हम लोग ने 4,000, P1 नॉट डिक्लेयर्ड में P1 क्या था 110, माइनस इन्वेस्टमेंट 24,40,000, अर्निंग 20 लाख डिवाइडेड बाय 1 प्लस 0.10, नाउ 2 लाख प्लस 4,000, ओके, अभी डायरेक्टली 2 लाख प्लस 4,000 यानी 2,04,000, 110 माइनस 24,40,000 प्लस 20 लाख डिवाइडेड बाय 1.1, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको, तो आंसर आएगा 2,24,40,000 माइनस 24,40,000 प्लस 20 लाख डिवाइडेड बाय 1.1, तो आप सॉल्व करोगे 2,20,00,000 डिवाइडेड बाय 1.1, सो हमारा आंसर सही आया 2 करोड़।
रुपीज 2 करोड़, ये कब किया? व्हेन द डिविडेंड नॉट डिक्लेयर, सेकंड में डिविडेंड डिक्लेयर करना है और सेकंड में क्या करना है, डिविडेंड डिक्लेयर यानी पे आउट कितना किया था, पे आउट एट द रेट ऑफ 80%, वो टाइम पे आपको वैल्यू कैलकुलेट करनी है ना। वैल्यू कैलकुलेट करना है तो फर्स्ट क्या कैलकुलेट करना है, अमाउंट रिक्वायर्ड, सो डेल्टा एन पी वन आई माइनस इंटो ब्रैकेट ई माइनस एन डी वन, इन्वेस्टमेंट 24,40,000 माइनस अर्निंग 20,00,000 माइनस एन 2,00,000 नंबर ऑफ शेयर, डिविडेंड 8 था, 8 रुपीस है ना, देन 24,40,000 एज यूजुअल रहेगा माइनस 20,00,000 का 20,00,000 माइनस 2,00,000 इंटू 8 दैट इज 2,00,000 इंटू 8 16,00,000 क्लियर। सो 24,40,000 माइनस 4,00,000 रहेगा तो आपका आंसर आएगा 20,40,000 रुपीस। देन आफ्टर डेल्टा एन करना पड़ता है ना, सो डेल्टा एन पी वन अपॉन पी वन, सो डेल्टा एन पी वन 20,40,000 डिवाइडेड बाय पी वन, हम लोग ने फाइंड आउट किया था व्हेन डिविडेंड इज 80% 102, तो आपका राउंड अप आंसर आ गया 20,000 शेयर्स। क्लियर। सो थर्ड वैल्यू कैलकुलेट करेंगे डेल्टा एन पी जीरो, इट इज एन प्लस डेल्टा एन पी वन माइनस आई प्लस ई अपॉन वन प्लस के ई, नंबर ऑफ शेयर 2,00,000 है, डेल्टा एन हम लोग ने फाइंड आउट किया 20,000, पी वन 102 ना, इन्वेस्टमेंट 24,40,000 अर्निंग 20,00,000 डिवाइडेड बाय 1 प्लस के 0.10, नाउ 2,00,000 प्लस 20,000 दैट इज 2,20,000 इंटू 102 माइनस 24,40,000 प्लस 20,00,000 डिवाइडेड बाय 1.10, सो मल्टीप्लाई करो, सो 2,24,40,000 आएगा माइनस 24,40,000 प्लस 20,00,000 डिवाइडेड बाय 1.1, सो सॉल्व करेंगे तो 2,20,00,000 डिवाइडेड बाय 1.1, सो हमारा आंसर आ गया रुपीस 200,00,000 एसन में। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय, टेक केयर।